ये कहानी उस रात की है जिससे अगले दिन मैं उससे बहुत दूर जा रहा था, शायद उसके और पास आने के लिए। वो रात जहां मैं नहीं सो पा रहा था, पर जिंदगी मेरी बड़े सुकून से सो रही थी, बस यहीं मेरे साथ एक ही बेड पर। इस 1-1.5 साल के रिश्ते में पहली बार एक ही तकिया और बेड शेयर किया था हमने। हमेशा की तरह बिना मेकअप किए आज भी बेहद खूबसूरत लग रही थी वो। और मैं कभी उसके बालों को संवारता, कभी उसके माथे को चूमता और कभी उससे हग ले लेता। वो हर एक चीज जो मेरी बेचैन रूह को सुकून दे सकती थी। वो सोई थी पर मैं जाग रहा था। किस तरह रहेगी वो, किस तरह जीऊंगा मैं, उसके चेहरे को देख भांप रहा था। आज एक बार फिर जी भरकर देख लेना चाहता था उसे मैं, और शायद वो मेरे कंधे पर सर रखकर अपनी पूरी जिंदगी एक ही रात में जी लेना चाहती थी। परेशान दोनों थे आते हुए फासलों को देखकर। जहां मैं जागकर फासलों से लड़ने की कोशिश कर रहा था, वो मेरे कंधे का सहारा लेकर मेरे साथ अपने सपनों को जी रही थी। कभी कभी उसके हाथों की उंगलियों का मेरी उंगलियों में चले जाना, या फिर कभी मेरे दूसरे हाथ को उठाकर अपना पूरा हक जताकर खुद ही हक ले लेना, इस बात का सबूत था कि शायद जितना डरा हुआ मैं था उससे दूर जाने के लिए, वो भी उतनी ही मजबूर थी। जितना अकेला मैं था उसके बिना, वो भी उतनी ही अकेली थी। समझ नहीं पा रहा था जिन टूटे हुए टुकड़ों को मैंने अपने अंदर समेट एक आईना बनाया था, क्या वो आईना खुद को एक बार फिर टूटने से बचा पाएगा, जो नहीं काटता मेरे बिना एक पल भी। क्या वो ये आने वाले 3 साल बिता पाएगा। अगली ही सुबह शायद बहुत दूर चले जाना है मैंने। क्या वो इस दूरी को भूलकर हमारा प्यार निभा पाएगी। एक ही पल में लाखों सवालों ने अपना घर बना लिया था मेरे मन में। क्या वो खुद को संभाल पाएगी, क्या वो हमारे रिश्ते को नजर लगने से बचा पाएगी। क्या मैं उसे तब समझ पाऊंगा जब मुझे उसकी सबसे ज्यादा जरूरत होगी और वो अवेलेबल नहीं होगी, या फिर तब जब उसे मेरी जरूरत होगी और वो चाहकर भी मुझ तक नहीं पहुंच पाएगी। क्या समझ पाएगी कि जिस रास्ते की ओर मैंने कल चल देना है, वो घूम फिर कर उसी के घर को आएगा। क्या वो समझ पाएगी अगर जाना मेरी मजबूरी है तो उसको पाना भी जरूरी है। बहुत ढूंढने के बाद भी जब किसी सवाल का जवाब नहीं मिला, तो उसके फोन को उठाया और अनलॉक किया। देखा ब्राउजर में खुली विंडो जैसे मेरे हौसलों को उड़ान दे रही थी। जितना परेशान मैं था इस फासलों से, वो भी इन फासलों से लड़ने के लिए गूगल पर हाउ टू मैनेज लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप्स का ज्ञान ले रही थी। इसे देख लगा जैसे मेरे सारे सवालों का जवाब मिल गया हो। लगा जैसे एक पंछी को उड़ने के लिए पूरा आसमान मिल गया हो। अब सुकून तो मिला, पर सोकर रात बर्बाद करना जरूरी नहीं समझा मैंने। उसके चेहरे को देख हसीन सा ख्वाब बुना मैंने। निकाली पूरी रात उसके चेहरे को देखते हुए, और पता नहीं क्यों ऐसा एहसास हुआ कि आज सूरज कुछ ज्यादा ही जल्दी निकला है। पहले तो नहीं पता था कि सूरज जलता क्यों है, पर हाँ, आज इस सवाल का जवाब मिल गया था मुझे। जानती थी वो आज चला जाऊंगा बहुत दूर उससे। अपने चेहरे पर ये उदासी उसने आने ना दी। जिन छोटे छोटे आंखों में सिमटे आंसुओं से बातें मैंने की, उन आंसुओं को अपनी कहानी मुझे बताने ना दी। सच बोलूं तो जी भरकर रोना मैं भी चाहता था उस दिन, पर मजबूरी ने कमजोरी को मेरी बात कहने ना दी, और जिंदगी खेल गई अपना खेल। मैं आज भी उसी राह का राही हूँ, और इस राह पर जिंदगी ने उसकी परछाई तक आने ना दी।